तो एक सरप्राइज एलिमेंट ये वैसे बोला भी जाता है क्या भाई वहां पे एक्टर्स को वैसे पूछो, क्योंकि एक दो आ रखे हैं तो ये बोलते हैं कि आप फेस अपना ज्यादा मत दिखाओ, ज्यादा फ्री में मत दिखाओ फेस, और हर जगह मत दिखो। यार वो होता ही है ना यार, अब फिल्म के अलावा भी, तो फिर वो नई ऑडियंस वो बट भाई ये आपके अंदर का एक्टर है जो ये नहीं कि मैं डांस कोरियोग्राफी वाली साइड ही रहूं, या मौका मिल गया तो आपने एक्टिंग एक्सप्लोर कर ली? एक्सप्लोर कर लिया यार। कोचिंग की मैंने 5-6 साल एक्टिंग सीखी, ऑडिशंस दिए और एक्सप्लोर किया है। अंदर के जो भाव है, अंतरंग जो है मेरे, वो मैंने एक्सप्लोर किए। क्योंकि भाई आप, क्योंकि अगर जैसे हम ऑफ कैमरा भी बात कर रहे थे, में है वो पर्सनैलिटी ना। मजा आया। आप देखते हो यूट्यूबर्स को और इन्फ्लुएंसर्स को, मतलब